Hey guys, welcome back to my channel Shweta Soni Vlogs. How are you all doing? Hope you all are just awesome. Today's topic is how to cure cough and cold of your child. बच्चे को बहुत जल्दी सर्दी खांसी हो जाती है, ज़रा ठंड तेज़ हुई या बारिश का मौसम है या फिर वेदर चेंज हो रहा है, तब भी बच्चे को बहुत जल्दी सर्दी खांसी हो जाती है बिकॉज दे आर वेरी सेंसिटिव. सो कहने को तो ये बहुत छोटी सी बीमारी है, बट बच्चों को इतना परेशान कर देती है, इतने बेचैन हो जाते हैं बच्चे कि पूरा दिन उनका किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता है और परेशान होते रहते हैं, हमें भी परेशान करते हैं, रात को सो नहीं पाते हैं. साल में मिनिमम 5-6 बार तो बच्चे को ये बीमारी हो ही जाती है. तो हाउ मेनी टाइम्स विल बी गिविंग देम दीज मेडिसिन एंड एंटीबायोटिक्स? Why don't we make them internally strong by strengthening their immune system itself? And as we are Indians, half of the medicines and natural antibiotics are available in our kitchen in forms of various spices. So today I'm going to tell you 5 super easy home remedies to cure cough and cold of your child very easily. Before starting the video, let me remind you, have you subscribed to my channel? If not, please do it right now. And yeah, turn that black thumbs up blue. Watch this video till the end because the last remedy is going to be a super Ramban, not only for your child but also for you. That remedy you can use for yourself also. So the very first remedy is going to be like a ghasa of tulsi और अदरक एंड हनी. 2-3 पत्ते तुलसी के ले लीजिए, थोड़ा सा अदरक का वो ले लीजिए पीस और इनको खरल में कूट के, और मैं क्या करती हूँ उसको कपड़े में डाल के उसका रस निकाल लेती हूँ और फिर स्पून में थोड़ा सा हनी और ये रस दोनों मिक्स करके बच्चे को देती हूँ. इससे बहुत अच्छा हो जाता है, बच्चे का जो गले में खराश हो रही होती है वो सारी चीज़ें सही हो जाती है. अदरक का पोर्शन थोड़ा कम ले क्योंकि अदरक बहुत स्पाइसी होती है तो बच्चे को अच्छी नहीं लगेगी, नेक्स्ट टाइम वो नहीं लेगा. बट यू कैन टेल हिम कि मेडिसिन तो ऐसी ही होती है. दिस इज़ वेरी गुड गुड थिंग. और ये आप कोशिश कीजिएगा कि इसे आप रात को दें, रात को सोते टाइम लेगा तो बहुत अच्छा रहेगा. सेकेंड थिंग इज लाइक हल्दी का दूध. यू ऑल नो बच्चे को दूध तो हम देते ही हैं बॉर्नविटा डाल के या प्लेन. तो एक्चुअली क्या होता है, दूध की तासीर कफ बनाती है. तो उस टाइम पे जब बच्चे को सर्दी और खांसी हो रही है तब दूध ना तो बॉर्नविटा वाला दे ना प्लेन, हल्दी डाल के दे. बस 2 चुटकी हल्दी डालिए. हल्दी इज़ अ नेचुरल एंटीबायोटिक, तो बच्चे को बहुत बहुत आराम मिलने वाला है. और 4-5 डेज तो ये ऐसा ही दूध दे बच्चे को. 2-3 दिन बच्चा नाटक करेगा, उसके बाद उसकी आदत हो जाएगी, उसे अच्छा लगने लग जाएगा. थर्ड इज अजवाइन एंड मिश्री का पानी. जैसे ही बच्चे आपको लगे कि बच्चे की नाक बंद होने लग गई है, सर्दी का असर शुरू हो गया है, उसी टाइम पे इसको यूज़ करना स्टार्ट कर देना है आपको. आधा लीटर पानी के अंदर 2 चम्मच अजवाइन डाल दीजिए और थोड़ा सा मिश्री डालना है ताकि थोड़ा पानी मीठा लगे उसे. ये दोनों चीज़ें डाल के पानी को बॉईल कर लीजिए. उसके बाद ठंडा होने के बाद में बॉटल में प्रिजर्व कर लीजिए. जब भी बच्चा पानी मांगे उससे यही वाला पानी दे. खाना खाने के बाद में भी यही पानी, पूरे दिन उसको यही वाला पानी पिलाइए. एक्चुअली अजवाइन क्या करता है कि कफ जो यहाँ पे जमा है उसको मेल्ट करता है, थोड़ी गर्मी देता है बॉडी में, तो अपने आप कफ मेल्ट होने लग जाता है. दिस इज सुपर इजी थिंग. फोर्थ रेमेडी इज, इट माइट साउंड अ लिटिल वियर्ड और देसी बट इट इज so इफेक्टिव. वॉट यू हैव टू डू इज, सरसों के तेल में 2 क्लव्स आपको लहसुन के डालने हैं और थोड़ी सी अजवाइन डाल के इसको गर्म कर लीजिए. लहसुन शुड नॉट टर्न आउट टू बी बर्न बट इट शुड जस्ट टर्न आउट टू गोल्डन ब्राउन. और उसके बाद जब तेल ठंडा हो जाए इसे छान लीजिए एंड देन इस तेल से आपको बच्चे की मालिश करनी है. यू हैव टू अप्लाई इट ऑन हिज चेस्ट, बैक, फोरहेड एंड लो फीट, लाइक तलवा जो होता है पैरों का, देर. और इसके बाद में बच्चे को हाफ एन आवर एज इट इज रखना है. अगर बच्चा सो जाए तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं तो फिर आधे घंटे बाद में बच्चे को इधर स्पॉन्ज कर दीजिए और गर्म पानी से नहला दीजिए. Like believe me guys, अभी तक भी till date my kids they have grown up but yet they are like habitual कि every Sunday is a massage day. They'll be applying this सरसों का तेल all over their body and then they'll go up on terrace for half an hour to take sun bath and then they'll come and have a shower. ये उनकी रिचुअल है, एवरी संडे रिचुअल. टिल डेट आई मेड दिस हैबिट कि बच्चे ये चीज़ करें. अगर सर्दी जुकाम है तो आई पुट लहसुन एंड अजवाइन इन दैट ऑयल, अदरवाइज प्लेन सरसों के तेल से एवरी संडे दे गेट मसाज्ड. Now the fifth one, as I told you, it's going to be a super ramban, not only for your child but also for yourself. So what you have to do is you have to make an ukali of badi ilaichi, mishri and people. I'll be showing you these 3 things at the end of the video. इन तीनों चीज़ों को आपको इन तीनों को मिक्स करके
और बड़ी इलायची को और बड़ी इलायची के दाने निकाल लीजिए और एक पीपल लेना है, उनको कूट लीजिए और 1 कप पानी के अंदर इन तीनों चीज़ों को डाल के, और जब तक वो पानी 1/4 ना हो जाए तब तक उसे बॉईल करना है। फिर ये 1/4 वाटर को आपको रात को सोते टाइम लेना है, और ये ध्यान रखिएगा सबसे लास्ट में पीना है, इसके बाद में आपको पानी भी नहीं पीना है। और 1 साल से कम के बच्चे को ये नहीं देना है, और वीक में सिर्फ 3 बार लेना है, इससे ज़्यादा बार इसको नहीं लेना है। आपने इस वीक 3 बार लिया, आपका आराम वैसे ही फर्स्ट सेकेंड डे में ही पड़ जाएगा। मैक्सिमम आप 3 टाइम्स ले लीजिए वीक में, और उसके बाद नेक्स्ट वीक वापस आप 3 बार ले लीजिए। इसके ही साथ में एक शरद पूर्णिमा जो होती है उस पर हम लोग खीर बनाते हैं, वो हम चांद की रोशनी में रखते हैं, ये तो हम घर पे बनाते हैं। सेम वे में मंदिरों में भी ये खीर बनाई जाती है और नेक्स्ट डे प्रसाद के रूप में दी जाती है। बहुत थोड़ी सी देते हैं वो लोग, उतना ही इनफ होता है। आई डोंट नो व्हाट दे पुट इन दैट खीर, कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज होता है, थोड़ा सा टेस्ट भी चेंज होता है, बट दैट खीर इज लाइक भगवान का आशीर्वाद और व्हाट आई डोंट नो, कि उससे किसी को अस्थमा है तो वो भी ठीक हो जाता है। रेगुलर अगर उसको जुकाम रहता है दैट ऑल्सो गेट क्योर, या फिर साइनस की प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाती है। बिलीव मी गाइस, सिर्फ 1 साल में 1 बार ही वो लेनी होती है। आई स्टे इन जयपुर, तो जयपुर में आई नो कि भाई गोविंद देव जी में, काले हनुमान जी में, इन 2 जगह पे तो ये मिलती है नेक्स्ट डे मॉर्निंग में, लाइक शरद पूर्णिमा की नेक्स्ट डे की मॉर्निंग पे मिलता है। एंड इन जौहरी बाजार धनवंतरी है जहाँ पे ह्यूज लाइन लगती है इस खीर को लेने के लिए, वो भी शरद पूर्णिमा की नेक्स्ट डे मॉर्निंग में अवेलेबल होती है। बहुत थोड़ी सी देती है। जो लास्ट की जो 2 चीज़ें मैंने बताई है, उकाली ऑफ पीपल, बड़ी इलायची मिश्री एंड शरद पूर्णिमा वाली खीर, ये 2 चीज़ें तो आपको करनी ही करनी चाहिए। एंड देर इज अ स्मॉल स्टोरी बिहाइंड दिस, आई लाइक टू टेल यू। क्या हुआ था कि व्हेन माय यंगर सन वाज 1 ईयर ओल्ड, ही कॉट निमोनिया, और निमोनिया की वजह से उसको ब्रीदिंग प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई। एंड डॉक्टर टोल्ड कि अभी तो उसको नेबुलाइजर लगाया जाएगा फॉर टिल ही ग्रो अप टू 2 और 3 years, और उसके बाद में इसको अस्थमा पंप इशू कर देंगे एंड ही हैज़ टू यूज दैट। आई वाज कंप्लीटली शैटर्ड, लाइक हाउ कैन ही, लाइक बच्चा अभी तो 1 साल का है, पूरी जिंदगी कैसे निकालेगा ये साइनस, ये सॉरी अस्थमा पंप एंड ऑल के साथ। आई डेंट वांटेड टू हैव दैट। मैं कई डॉक्टर्स के पास में गई हूँ और सबने यही चीज़ बोली थी कि यही होने वाला है, क्योंकि उसकी जो विंड पाइप है वो कॉन्ट्रैक्ट हो गई है, तो उसको बढ़ाना, उसको एक्सपैंड करने का कोई मेडिसिन नहीं होती है, आपको नेबुलाइजर उसकी लगानी होती है। आई रिमेंबर मैं रात को 2-3 बजे भी कई बार उसको हॉस्पिटल लेके गई हूँ नेबुलाइजर लगाने के लिए। बट देन व्हाट हैपेंड, एट द टाइम एन ओल्ड लेडी for around 80-85 years used to come to my house to give massage to my child. मैंने मेरे दोनों बच्चों की 6-7 साल तक मालिश करवाई है, दूसरे किसी को बुला के, वो एक्सपर्ट होते हैं, एक्सपीरियंस्ड होते हैं, तो उनको बुला के करवाई। आई टोल्ड हर कि ऐसे ऐसे हो रहा है, तो शी सेड कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो यूँ चुटकियों में सही कर दूंगी। शी टोल्ड मी अबाउट दिस उकाली ऑफ पीपल, बड़ी इलायची, मिश्री, एंड आई लाइक, जब उन्होंने मुझे बताया तो मुझे ऐसे था इससे क्या होने वाला है, ओके ठीक है। पर आई थॉट कि चलो, जब मैंने इतनी मेडिसिन दे के देख लिया, इतने डॉक्टर्स के पास ले गई हूँ, व्हाई नॉट ट्राई इट आउट वंस। एंड बोलते हैं ना कि बड़े लोगों को, पुराने लोगों को बहुत एक्सपीरियंस होता है, वो एक्सपीरियंस ही हमारे काम आया है कि शायद 1 साल के अंदर ही नेबुलाइजर तो छूट ही गया, अस्थमा तो लाइक अस्थमा पंप की तो कहीं दूर दूर तक बात नहीं थी। सो गाइज, दिस इज बड़ी इलायची, इसके आपको दाने निकाल के पीस लेने हैं और खरड़ में कूट लेने हैं। दिस इज मिश्री एंड दिस इज द पीपल दैट आई वाज टेलिंग यू। ये एक ही लेना है 1 पर्सन के लिए, और जो मैंने आपको क्वांटिटी बताई है, 1 कप में 1 इसको डालना है और 1 इस बड़ी इलायची के दाने डालने हैं, दैट इज फॉर 1 पर्सन। और 2 साल से छोटा बच्चा है तो बस इसको आधा लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत गर्म करता है, बहुत गर्मी करता है। आई होप आई एम जूमिंग इट प्रॉपरली एंड यू गेटिंग इट व्हाट इट इज। बड़ी इलायची तो वैसे सबको पता होता है, बट दिस इज अ लिटिल डिफरेंट थिंग व्हिच आई वाज टेलिंग यू फॉर। जो भी रेमेडी मैंने आज आपको बताई है, इन सब में यूज़ होने वाली चीज़ें हमारी किचन में बहुत इजीली अवेलेबल होती है। और लाइक अगर इन चीज़ों के बाद में भी बच्चे की खांसी जुकाम सही नहीं हो रहा 4-5 दिन के बाद भी, देन यू हैव टू रश टू अ डॉक्टर। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू शेयर, सब्सक्राइब, लाइक एंड कॉमेंट बिलो एंड टेल मी इफ यू यूज सम अदर रेमेडी फॉर योर चाइल्ड. Thanks you and I'll be meeting you in my next video.